सब्सक्राइब करें सुपर हंग्री गाइस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Welcome back to Super Hungry Guys. This is Manish. This is Monty. Yes. So after the Kolkata Rasgulla challenge, I'm back again. She is back, guys. So today we're gonna do sibling challenge. आज का challenge very special challenge है, जो कि है हमारे माँ के हाथ का बनाया हुआ एग रोल। यस। तो 3 एग रोल मेरे पास है और 3 एग रोल है मोंटी के पास। अभी देखते हैं गाइस कौन इसको जल्दी खत्म करता है। जो जल्दी खत्म करेगा आपको पता है वो बच जाएगा, और जो जल्दी नहीं खत्म करेगा उसको कुछ फंडा मिलेगा। तो फंडा क्या है गाइस, ये दिखाते हैं आपको। फंडा मतलब अंडा, अंडे का फंडा मिलेगा। लेकिन ये अंडे के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसका तो कुछ ट्विस्ट है, बहुत बड़ा ट्विस्ट है, और ये आप लोगों को इस एपिसोड के एंड में पता चलेगा। सो गाइस प्लीज वॉच टिल द एंड। I got broads in Atlanta, just to throw me in the family, credit cards and the scammers, getting no licks in the band, legacy. So guys, let's start the challenge. पता है आपको आज तो मोंटी जीतने वाली है। पूरा जीतने वाली हूँ। मैंने पूरा दिन कुछ नहीं खाया। ये नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, वो खाए थे तो नहीं, वो भूखकर है तो वो तो जीतेगी। तो लेट्स स्टार्ट द चैलेंज। 2, 3 स्टार्ट। ये माँ बेटे का चाल है, ऐसे रैप किया कि मैं हार जाऊं। Oh my God, नहीं बाकी यार ये रोल बहुत अच्छा था। हार भी गए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता ना। लेकिन फिर बार बार हारता हूँ मैं, सुबह से भी हारता हूँ, अभी तो मेरे बहन से भी हार रहा हूँ मैं। So okay guys, लोगों ने खत्म कर लिया हमारा चैलेंज। जैसे आप लोगों ने देखा, ये एज यूजुअल इसने हारा। तो मैंने लिया 5 मिनट्स और मैंने पूरा खत्म किया, लेकिन ये जीत गई। इसने लिया आई थिंक 4 मिनट 32 सेकंड, राइट? हाँ, तो हाफ मिनट का गैप था। ठीक है, अभी मुद्दे पे आते हैं। मुद्दा
मुद्दा बहुत ही गीला गीला है गाइस। ओके, मुद्दे को मुद्दा लाया है जाए। अंडा। अभी संडे को क्या करेंगे, कैसे करेंगे ये बताइए आप। इस अंडे को हम इसके सर पे फोड़ेंगे हम लोग। क्या तीनों के तीनों? हाँ, बट फिर भी एक ट्विस्ट है, इसमें से तुम बच सकते हो। कैसे? तो हम लोग एक छोटा सा गेम खेलेंगे। और गेम क्या है? वो मुझे पता है लेकिन आपको दिखाते हैं गाइस। ओके, तो ये 2 कप है, एक के नीचे मैं अंडा रखूंगी ऐसे? और एक में बिना अंडा रहेगा, तो मैं उसको घुमाऊंगी और मैं नहीं देखूंगा कि किसमें अंडा है किसमें नहीं है। तो फिर उसको चूज करना होगा। अगर वो ये वाला चूज करे, ये वाला मतलब अगर उसमें अंडा नहीं हो ओके, तो मेरे सर पे अंडा नहीं जाएगा। ओके, तो हम अगर ये वाला चूज करे तो ये फोड़ना होगा इसके सर पे। भाई सर पे नहीं, कहीं और जगह फोड़ ले, कंधे पे फोड़ ले, सर पे तो गाल एक पे ही फोड़ सर है। देते हैं। अभी ये देखने में मजा आएगा, उसको अंडे हाँ, फोड़ते मजा तो हुए। आएगा, मेरे ऊपर सब आएगा तो मजा तो आएगा। तो ओके, लेट्स डू इट। लेट्स डू द चैलेंज। पनिशमेंट, सॉरी, पनिशमेंट तो अभी कुछ अच्छा मैं आंख बंद कर नहीं, चीटिंग नहीं, ये cheating चीटिंग नहीं, करने वाला है, okay, मुझे no पता है, ये cheating. बचपन में भी ऐसा ही करता था। नो चीटिंग गाइस, नो चीटिंग। ओके हाँ, हो गया। हो गया। इसमें किसमें है? नहीं होगा तो मैं पहले मैं घर ही खोल लेता हूँ, नहीं तो इसमें नहीं तो जब तो मैं फंसूंगा। ओके, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, नहीं है, श्योर इसमें नहीं है। अभी अंडा फूटेगा सर पे। इसमें नहीं है, चलो गाइस रिस्क तो लेना ही पड़ेगा, अभी देखते हैं, चलो लेट्स गो। श्योर? हाँ नहीं है। बच गया, ओके, बच गया, मैं फंस रहा हूँ। ओके, एक अंडा शहीद होने से बच गया। शहीद होने से बच गया। चलो मुर्गी के पास लौटा देते उसको। ओके, चीटिंग, दूसरा, इसने चीटिंग किया, मुझे नहीं, नो चीटिंग गाइस, नो चीटिंग। हो गया? हाँ, घूमू। अच्छा मुझे पहले बोलने देना, ठीक है? पहले ही मुझे हरा मत देना। आई थिंक इसने फिर से इसमें खाली रखा है। ठीक से उठाओ, खुल जा सिम से। नो वे। तो अभी एक अंडा तो जाएगा ही जाएगा मेरे सर पे। ओके, लेट्स डू द सेकंड वन। देखते हैं सेकंड में बचते हैं कि नहीं। थर्ड वाला, थर्ड वन, राउंड। अरे जल्दी, पूरा दिन टाइम नहीं है हमारे पास, जल्दी। ओके, हो गया? हाँ, हो गया। ओह माय गॉड, अभी मुझे सच में डर लग रहा है गाइस। किसमें है? मुझे किसमें? अरे मैं तेरा भैया हूं ना, तो हेल्प कर मुझे। अच्छा, इसमें है। इसमें नहीं है। मैं वही उठाऊंगा। ओह नो गाइस, मेरा तो ऑलरेडी फूटी किस्मत हो गया, मुझे दूसरा अंडा मिल गया। अभी ये दोनों अंडा मेरे को फोड़ना पड़ेगा। अंडे का अंडा। चल, एक तू एक मैं। नहीं, हम लोग भाई बहन है ना, देख, एक तू एक मैं। ऐसे नहीं होता। अभी ये रहा अंडा और ये जाएगा मेरे सर पे। ओके, रेडी? चल, एक तू एक मैं। नहीं, शेयर कर लेते हैं ना। नहीं। शेयरिंग इज केयरिंग, राइट गाइस? इसमें कोई शेयरिंग नहीं होता, खाना होता है शेयरिंग। पनिशमेंट में कोई शेयरिंग नहीं होता। ओके गाइस, चलो फूटते हैं इसको। रेडी? फोड़ते हैं। अरे फोड़ते हैं, चलो एक ही बात है। भाई लाग गई, ये मेरा सर तो नहीं फूट जाएगा। ओके गाइस, लेट्स डू इट। ओके, लेट्स डू इट।
इसने मुझे मेरे साथ ओह मैन। ओके, दूसरी, इसको थोड़ा धीरे धीरे करते, ठीक है गाइस? मैं थोड़ा दूर में हट जाती हूँ, नहीं तो मेरे। अरे मेरी माँ। चलो रेडी, 1 2 3। मेरा शर्ट ठीक है ना? ओए ओए ओए। नहीं नहीं, आज तो तो चलो, हो गया पनिशमेंट, ठीक है? हैप्पी? स्पेशल हो गया थोड़ा। तो अभी गाइस, अगर ये पनिशमेंट आपको बहुत अच्छा लगा है और हमारा आज का चैलेंज अगर आपको अच्छा लगा है तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल, ऑल्सो कमेंट डाउन बिलो प्लीज गाइस। आप जब हम लोग को कमेंट करते हैं बहुत अच्छा लगता है, और लाइक भी करिए, बहुत अच्छा लगता है हम लोग को जब आप लाइक करते हैं। एंड गाइस प्लीज ऐसे हमें प्यार करते रहिए, और प्लीज कमेंट डाउन बिलो व्हाट यू वांट टू सी नेक्स्ट। अगर कोई आपका सजेशन है तो प्लीज कमेंट डाउन बिलो। स्पेशली पनिशमेंट कीजिए क्योंकि अच्छे पनिशमेंट देने होंगे इसको। तो मैं तो हारने वाला हूँ भाई, एक स्किन मेरे को धोके आना है, अभी नहीं हो रहा है मेरा। तो अभी इसको मैं लेके जाऊंगा और इसको फ्राई करके खिलाऊंगा। खाएगी ना? अभी है अंडा, देख। नहीं खाना वेस्ट नहीं करते इसको। इसको और एक एग रोल बना के तुम खा लो। माँ के हाथ के बनाए हुए एग रोल, मेरे माथे से फूटा हुआ एग रोल। बाय बाय गाइस।